पृथ्वी में क्या हो रहा है, कंपन हो रहा है, वाइब्रेशन हो रहा है, तो उसको क्या बोलते हैं, भूकंप बोलते हैं। तो यहाँ पे जब हम बात करेंगे किसके बारे में, भूकंप के बारे में, अलग अलग रीजन से भूकंप आने के लिए, तो जैसे क्या है, एक एनर्जी का क्या होना, रिलीज होना एक इंपॉर्टेंट है। टेक्टोनिक वोल्केनो इरप्शन जो है वो अलग फैक्टर है, याद रखना है आपको। ये सब के सब क्या है, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिनकी वजह से क्या होते हैं, अर्थक्वेक आते हैं और जबरदस्त अर्थक्वेक आते हैं। जहां से अर्थक्वेक क्या होता है, जनरेट होता है, उसको बोलते हैं फोकस। हाइपोसेंटर बोलेंगे, सरफेस पे आएगा तब इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे एपी सेंटर, यानी इसको बोलते हैं अबकेंद्र। हिंदी में इसको क्या बोलते हैं, अबकेंद्र बोलते हैं। और इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं अभिकेंद्र। अभिकेंद्र का मतलब यानी बाहर, अर्थ का जो सेंटर होता है उसके बाहर। हाइपोसेंटर इज द राइट आंसर।